बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्य में 16 रु पुणी वर्षा आसंता 3 दिन पुणी राज्य में थराइब शीत। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज। तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियंतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे आगामी 16 तारिख पर्यंत राज्यर प्राय स्थान मानकरे सुखला पाग रहिबो। पश्चिमा झड़ प्रभाव में 16 तारिख राज्य में वर्षा अनुभूत हो पारे। 17 तारिख में नुआपड़ा बरगढ़ झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिले में हल्कारु मध्यम धरणर वर्षा अनुभूत हो पारे। किछि जिले में प्रबल वर्षा हो पारे बोली सतर्क सूचना जारी। तेबे आसंता काली राज्यर मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी गजपति आदि जिलार गोटे दुईटी स्थान में हल्कारु मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा दे पारे। किछि जिले में घन कुहुड़ी देखा दे पारे। राज्य में आगामी 3 दिन पागरे कोनोसी परिवर्तन हो नहीं। तेबे 16 तारिख राज्य में पुणी 2 रु 3 डिग्री पर्यंत सर्वनिम्न तापमात्रा रे वृद्धि पाइब। शीत कमिब वर्षा बढ़िब। राज्य में बर्तमान सुखला पाग जारी रही। किछि किछि जिले में सामान्य घन कुहुड़ी अनुभूत होइछे। राज्य में रातिर समय तापमात्रा सामान्य ह्रास पाइछि। उपकूल ओडिशार विभिन्न स्थान में तापमात्रा 2 रु 3 डिग्री ह्रास पाइछि एवं अभ्यंतरण जिलागुड़िक तापमात्रा 3 रु 5 डिग्री ह्रास पाइछि। फल आज राज्य में पुणी आसंता 3 दिन पर्यंत हाड़भंगा शीत। तेबे पानीपाग विभाग सतर्क सूचना राज्य को आसुची आउ एक पश्चिमा झड़। एथिस बंगोपसागर सृष्टि हो पारे आउ एक लघुचाप। चाषी भाई मानक सतर्क सूचना सतर्क रहंतु एवं सुरक्षित रहंतु। फ्रेंड्स एथिला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। आगु को अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू टेक केयर। जय जगन्नाथ जय भारत।